S1000RR, Yamaha R1 and S2। आज इन बाइक्स में SC प्रोजेक्ट लगाने के बाद देखेंगे कि किसका एग्जॉस्ट सबसे ज्यादा साउंड करता है। सबसे पहले सुनते हैं R1 का साउंड। वाओ यार, एक नंबर। अब बारी है BMW S1000RR की। भाई इसका साउंड तो कुछ ज्यादा ही लाउड था यार। अब आखिर में बारी है निंजा S2 की। तो यार S2 लवर वालों, वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना। चलो सुनते हैं इसका साउंड।